आप सबको मी हृदय से हार्दिक धन्यवाद आभार व्यक्त करूँ। आप सबको प्यार से मुझे हमेशा मिल रहे हैं। एक बार मैं आप सबको आभारी चाहूँ। विशेष आभार देवभूमि उत्तराखंड प्रसिद्ध संगीतकार महाकौतिक का संयोजक परम आदरणीय श्री राजेंद्र चौहान जी, स्वर कोकिला दीदी कल्पना चौहान जी को जो हम तक की हमेशा कार्यक्रम में बुलाना देंगे और हम लोगों को कार्यक्रम कर देंगे। ये वास्ता हमारे चौहान साहब और दीदी कल्पना चौहान जी को जोरदार ताली। हिलमा चांद को बटना दिल मां तुम्हारी रटना हो हिलमा चांद को बटना दिल मां तुम्हारी रटना हो हिलमा चांद को बटना दिल मां तुम्हारी